Welcome, SK Arts 00. तो हेलो गाइड, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे नए ब्लॉग में। तो अभी बज गए हैं दोपहर का 2 बज गए हैं और ये देखो चश्मुद्दीन भाई आ गए। ये हमारा साथ नहीं छोड़ते हैं। हाँ, और अभी गाड़ी हम लोग पेंटिंग करेंगे ना बट्टू भाई। तो ये गाड़ी का तो यही गाड़ी पेंटिंग करना है गाइस। आप देख सकते हैं, थोड़ा मैं दूर से दिखा दे रहा हूँ। पूरा फुल बॉडी है, इसको पेंटिंग करना है। और आप देख सकते हैं उधर आगे मुझे बोर्ड तो है जो कि नाम लिखना है। मैं चलता हूँ, आगे का बोर्ड दिखा दे रहा हूँ आपको गाइस। देखिए गाइस, एक बोर्ड है, इसमें नाम लिखने का है। ऊपर भद्रकाली और अम्बे माता का फोटो बनाना है। तो गाइस यही बोर्ड है, आप देख सकते हैं। इसमें अम्बे माता का फोटो रहेगा और साइड में भद्रकाली रहेगा। तो चलते हैं अभी। ये देखो हमारे पेंटर भाई हैं, इनका भी वीडियो वायरल करेंगे ना। हो आपका भी वीडियो वायरल करेंगे ना। बढ़िया से ना, काम एकदम पेंटिंग बढ़िया से दिल लगा के करो। तो गाइस चलते हैं, अभी हम बोर्ड पे स्टार्ट करते हैं चढ़ के। तो गाइस ये टोपी मेरा मैं लगा ले रहा हूँ। अभी जाएंगे पेंटिंग करेंगे भैया, बस अच्छे से। तक खोल ले रहे हैं बोर्ड में। मोजा नहीं लाया हूँ ना, तुम्हारा मोजा हुआ नहीं पहनेंगे नहीं।
तो गाइस फाइनली हो गया है बोर्ड लिख के। अभी मैं नीचे आ गया हूँ, आपको मैं दिखा देता हूँ आगे का कैमरा चालू करके। तो गाइस आप देख सकते हो कैसा लिख दिया मैंने, भद्रकाली। थोड़ा क्या रोशनी मार रहा है, इसके वजह से थोड़ा चमक आ रहा है। तो गाइस कैसा लगा हमारा वीडियो, पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ऐसे ही पेंटिंग करवाना है तो नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ जाके बाय कर सकते हैं। तो चलते हैं, अभी मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।